ये बढ़िया भैया यार म्यूजियम में बैठा हूँ म्यूजियम में बैठा हूँ जिससे हम लोग में वीडियो बनी है चालू है वो चालू एक मिनट बात करिए। यार इसका रंग डिजाइन कैसे होता है यार, वो कुदरती है लाइन नेचुरली है। मंदिर देखेंगे अलग मंदिर हम तुम्हें बताओ यार इधर से तो नहीं आएगा बढ़िया। यार दूर है यार, दूर बहुत है यार कैमरा फाड़ लेना पूरा कैमरा और नहीं था दिन के लिए ना इन्हें तो छोटा उसमें